नमस्ते, मैं गैस बबल हूँ। यहाँ पीसफुली रहता हूँ जॉइंट में। देखो क्या होता है जब तुम नकल्स क्रैक करते हो। प्रेशर बढ़ रहा है, मैं फूल रहा हूँ। बचाओ बचाओ, और बूम बूम। देखो, हर क्रैक से कार्टिलेज को स्ट्रेस मिलता है, इन्फ्लेमेशन होता है। बार बार करना जॉइंट को कमजोर करता है। सॉल्यूशन सिंपल है, कभी कभी ओके है, पर आदत बना ली जॉइंट वीक होगा। स्ट्रेस बॉल यूज करो इंस्टेड।